हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। आशा करते हैं अच्छे और स्वस्थ होंगे। आइए एलेक्स राही .02 चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज इस चैनल के माध्यम से आप सभी को सर्दी खांसी जुकाम के कुछ दवाइयों के बारे में जानकारी देने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्क्रीन पे देख सकते हैं लिवोसिट्रिजिन एवं मोटुलाकास्ट, ये दो दवाइयों का कंपोजिशन है। इन दोनों कंपोजिशन 5 mg का आता है और 10 mg का टेबलेट आता है। मैं टेबलेट की बात कर रहा हूँ। ये दोनों कंपोजिशन वाली दवाई अलग अलग नाम से आते हैं, जैसे मोटुलाकास्ट, लिवोनर्म, मोन्टेसन एल, अलग अलग नाम से आते हैं ये। तो आप देख सकते हैं इसका इस्तेमाल एलर्जी लक्षणों जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, सूजन आना, आँखों से पानी आना, जैसे एलर्जिक इन्फेक्शन होते हैं ना, उनकी वजह से ये सब कारण होते हैं। नाक बहने लगता है, बंद नाक हो जाता है, छींक आने लगता है, बार बार खुजली होने लगती है, सूजन आँख में आने लगता है, आँखों से पानी आने लगता है, सांस लेने में परेशानी भी होने लगती है। इन सभी तकलीफ होने पे ये इनका सेवन किया जाता है। इन्हें प्राय रात के टाइम में लेना चाहिए। वहीं देख सकते हैं आप मोटुलाकास्ट टेबलेट किस प्रकार से काम करता है। मोटुलाकास्ट सूजन के कारण आपके वायु मार्ग को संकीर्णता को रोक कर काम करता है। मोटुलाकास्ट लेने से आसानी से सांस लेने और अस्थमा के दौर को रोकने में मदद मिलती है। अस्थमा के दौरे से बचने के लिए यह आवश्यक है आप इसे रात में लें। आप देख सकते हैं गर्मी में, सर्दी में जुकाम लक्षण, नाक बहना, पानी आना, बार बार छींक आना, आँख से पानी आना, खांसी होना, जकड़न महसूस होना, बुखार आना, गले में खराश होना, शरीर में कम एनर्जी फील करना, मांसपेशियों में दर्द होना, सिर में दर्द होना। वही देख सकते हैं ये अलग अलग नाम से भी आते हैं, मोन्टेयर एलसी के नाम से भी आते हैं। इसका कंपोजिशन वही है, मोटुलाकास्ट सोडियम एंड लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड। वही इनके घरेलू उपचार की बात करें तो देख सकते हैं 10 तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च पानी में मिलाकर चाय की भांति उबाले, फिर इसे थोड़ा थोड़ा गुड़ और सेंधा नमक डालकर पीना चाहिए। इसके जुकाम लाभ होता है। कपूर की पोटली बनाकर नाक से सूंघने से भी बंद नाक खुल जाती है। जब तक सर्दी जुकाम ठीक ना हो जाए, सुबह शाम अदरक के साथ एक शहद चूसने से भी आराम मिलता है। पानी में 5 अंजीर को डालकर उबाल लें और इसे छान कर गर्म